आप जो मेरे हाथ में देख रहे हैं वो एक तरह का ड्रॉप है। इसका नाम है एस्कोरिल एलएस ड्रॉप। ये बना हुआ है ग्लेनमार्क कंपनी का। इसके अंदर कंटेन हेलियो साल्बुटामॉल सल्फेट, अम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड, गॉसेफिनासन ओरल ड्रॉप। ये यूज़ होता है बच्चों के लिए। 1 साल से कम के नीचे के बच्चे जो रहते हैं उनके लिए ये यूज़ होता है। इसके अंदर एक ड्रॉपर रहता है, उसी से बच्चों को पिलाना पड़ता है। ये यूज़ होता है गीली खांसी के लिए। ये ड्रॉप कफ के लिए भी यूज़ होता है और सारे बलगम वगैरह सब इससे झड़ जाते हैं। इसका MRP है 78 रुपीज़। और अगर आपके बच्चों को खांसी होती तो आप क्या करते हैं कमेंट में बताएं मुझे। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें।